आज का जो एक्सपेरिमेंट होने वाला बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज का एक्सपेरिमेंट ऐसा एसिड के बारे में है जो लोहे को भी पिघला सकता है। ये है नाइट्रिक एसिड HNO3, ठीक है। अभी आप देख सकते हो 3 अलग अलग टाइप का लॉक से लेके आ चुके हैं। डाल देते हैं, छोटा वाला ताला है, इसे डालते हैं। उसके बाद इसे सबसे बड़े वाले को देखो यार, किस तरीके से लाल सी गैस निकल रही है। ताले की क्या हालत होगी भगवान जाने।